हेलो सांग मैंने जय जगन्नाथ आपण मैंने केमती अच्छा आशा करुँगी समस्ते भल थे मुझे भलर अच्छी तो जोरसे भोक लगुला कहली पखाल सहित आज कौन खाइबी तो भावुली मन पड़ा अंडा थिला घरे तो जाऊँगी अंडारे किसी गोटे बनईदेवी कौन बनईबी भाविली तो जाऊँगी अंडा भुजिया बनदेवी से मत बहुत भल भी लगे तो ये मुझे अंडा नहीं दीटा जेहेतु एका खाइबी मु तो ये कढ़ई गरम हो तेल पकेली ये पिंज पकेली टमाटो देकी करी भुजियाटा जेहेतु तो ये टमाटो पिंज पकईदेली नाली हाँपाई छाड़देली आ कंचा लंका अल्प पकई मत डॉक्टर मना कर खायापी राग तो ये पूरे टमाटो पकईकी भाजीदेली और एक्चुअली कहूँ मो स्वामी बहुत भल रोसई करे आपण मैंने मिछ भावुवे कि सतरे पुआ मैंने बहुत भल ही रोसई करती मुझे पाकई देकी अंडा दुईटा भांगी रखी पकईदेली एभलिया गलैले से आपे आपे छोट छोट पीस हो गलई देली देखो प्राय होगलानी रेडी होगा काढ़ी नवा देखो केते लाजवाब देखा पूरा तो भल देखा एबे तो मु चलिली खायापाई आपण मैंने भी आसतु अच्छा आज वीडियो भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करदेवे।